السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟ سب امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، مزے میں ہوں گے۔ آپ کا بھائی ایک دم زبردست نئی بیمار فلو فیور اور ان چیزوں میں ہے، تو اللہ خیر انشاءاللہ اللہ کریم۔ تو چلیں اور دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ ابھی تک تو میں نے وائس کو میسج کیا ہے کہ یار آج شاید لگتا ہے کہ میں مشکل آؤں حرم میں، تو دیکھیں انشاءاللہ اللہ کرے کچھ طبیعت اگر بہتر ہوتی ہے تو میں جاتا ہوں، کیونکہ اس ٹائم جو ہے نا بالکل ہی جان نہیں ہے اور بس بخار سے فل تپ رہا ہوں میں۔ پھر بھی السلام علیکم۔ چلیں جی، ہم بھر رہے ہیں اپنا پانی اور یہاں پر ہے موسم از اوسم لیکن برادر از دوسم، کیونکہ برادر تھوڑا بہت فیور اور جو ہے نا۔ ہاں جی، تو الحمدللہ سے پانی بھر لیا میں نے روز کی طرح، ابھی جا رہے ہیں گھر۔ اور کیا اور کیا اور کیا اور کیا چلیں، آج گھر میں ہی ہیں، میں نہیں گیا ہوں کہیں بھی، تو ابھی بس 4 منٹ رہتے ہیں روزہ کھولنے میں، تو جاتے ہیں روزہ کھولتے ہیں گھر والوں کے ساتھ، اس کے بعد ملتے ہیں آپ کو۔ اور ماشاء اللہ سے یہ دیکھیں، یہ مسجد ہے جہاں ہم نماز پڑھتے ہیں، اور یہ اس کے باہر گراؤنڈ میں کلینک بچھا کے سفرا لگایا ہوا ہے۔ دیکھیں ماشاء اللہ کتنی بھیڑ ہے۔ ایک اللہ، میں پاکستان میں بھی رہ کے آیا ہوں لیکن رمضان از ناٹ رمضان ود آؤٹ مدینہ۔ سبحان اللہ کہ مطلب رمضان مدینہ میں ہی پتہ چلتا ہے کہ رمضان ہے، اور کہیں بھی آپ چلیں، مطلب میں 3 سال پاکستان میں رہ کے آیا ہوں، وہاں پہ فیل نہیں ہوتا کہ رمضان کی، اکثر وہ چیزیں نہیں دکھتی۔ خیر لیکن یہاں پر کچھ زیادہ رونق ہیں، پھر ہمارے پیارے کا شہر بھی ہے تو اس لیے بھی، تو جب چلتے ہیں نیچے بنا ٹائم ضائع کیے۔ السلام علیکم۔ ہاں جی، تو طبیعت ابھی بھی بہتر نہیں ہوئی ہے ویسی ہے، لیکن ایک کام تھا جو ضروری کرنا تھا۔ دیکھا یہ کیا ہے، یہ الیکٹرک چولہا ہے کہ حاجی آئے ہوئے تھے ان کے، تو اس کی پیچھے سے تاریں جل گئی ہیں، نکل گئی ہیں، اس کو لے کے جا رہا ہوں شاپ پہ، اس کو ریپیئر کروانا ہے، اس کے بعد انہیں واپس دینا ہے اور سامان بھی لینا ہے، جیسے کہ آپ کو بتایا تھا میں نے ابھی تک نہیں لیا باقی کا۔ تو آج کا ولاگ شاید بہت ہی چھوٹا ہوگا، میری طبیعت کچھ ناساز ہے، تو اسی لیے چلیں چلتے ہیں، خیر اس کو بنواتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کیا سین ہے۔ تو شاپ پہ گیا ہوں، شاپ والا ابھی آیا ہے عشاء کے بعد، تو وہ بول رہے ہیں کہ آپ 1 گھنٹے کے بعد ہیں۔ میں نے کہا یار دور سے آیا ہوں، اس نے جلدی جلدی جوڑ لگا دیا، ٹپ لگا کر، میں نے کہا یہ تو میں بھی کر سکتا تھا لیکن ہمیں جو ہے پراپر کام چاہیے اچھے والا۔ ابھی جا رہا ہوں میں گھر، ریسٹ کرتا ہوں تھوڑا سا، اس کے بعد نکلتا ہوں۔ گاڑی میں آ گیا ہوں، ابھی جاتا ہوں میڈیسن لیتا ہوں اور پھر دیکھتے ہیں ان شاء اللہ طبیعت بہتر، کیونکہ صبح ایک بہت ضروری کام ہے۔ اوکے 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 اوکے۔ اور یہ ہمارے ساتھ چھوٹا سا کیڑی پائے ایسے۔ اچھا یار، آپ سب سے ریکویسٹ تھی، پلیز بچے بچے ہوتے ہیں ٹھیک ہے، کچھ پازیٹیو بھی سوچ لیا کریں پلیز، آپ سب سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے۔ میڈیسن لیتے ہیں یہاں سے، کیونکہ صبح ضروری ایک خاص کام ہے، وہاں جانا ہے، تو بتاتا ہوں پھر میں آگے آپ۔ اور یہ دیکھیں اس کے کام، چل اندر چل اندر اندر چل، چلو اندر چلو، بری بات، چلو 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 چلو، جلدی کرو جلدی کرو، چلو اپنی جگہ پہ جاؤ، چلو نہیں گاڑی میں چلاؤں گا، اپنی جگہ پہ جاؤ، ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ ادھر جاؤ، چلو چلو چلو، گڈ گرل یو بیبی، گڈ گرل ہے نا۔ چلے میں برانڈ لگاؤں نوڈل جس پر سے، کیونکہ صبح کی طبیعت ڈاؤن ہے اور بھائی نے کچھ نہیں کھایا، تو ابھی جو ہے نا میگی نوڈل بناتے ہیں جھٹ پٹ سے، میں نے کہا وہ کھاتے ہیں، اس کے بعد ٹیبلٹ، کیونکہ صبح میں نے سفر کرنا ہے بہت ضروری۔ میں یہاں آیا ہوں تھوڑی سی شاپنگ کرنے اپنا بچوں کے لیے، تھوڑا دیکھ رہے ہیں یہاں پہ چاکلیٹ وغیرہ یہ وہ کچھ سامان لینے آیا، تو آپ کو دکھاتے ہیں آپ کو ملتی ہے۔ شاپنگ ہو گئی ہے ڈن، تو ابھی جانا ہے ان کو دینے بھی۔ اب میں آ چکا ہوں یہاں ہوٹل پہ ان کو ان کا سامان دینے، یہ ان کا ہیٹر اور یہ جو میں لایا ہوں اپنے بچوں کے لیے چاکلیٹس۔ او ایک منٹ، ایک ڈبہ نہیں ہے، او شٹ، دیکھا ابالی رن بلینڈر، ڈبہ نہیں ہے، مجھے لگتا ہے ایک ڈبہ جب میں نے گھر پہ سامان رکھا وہیں رک گیا۔ اب یار میں کیوں ابالی رن، میں کیوں مطلب اتاولی اتاولی عورت۔
अबे यार मैं भी कोई घोचू ला लूँ, कसम से घोचू ला लूँ मैं। देखें एक डब्बा जब मैंने गाड़ी से सामान उतार के घर रखा था ना, तो मैंने कि जब जाता हूँ तो ले लेता हूँ, शायद भाई गाड़ी चेंज कर दें। मैंने देखा नहीं, बस वैसे ही छापर उठाया और भाग चला आया, क्योंकि एक घर में गेस्ट है तो मैंने कहा फिर कहीं जाना ना पड़ जाए तो जल्दी जल्दी जाके दे आऊँ। उसी चक्कर में ब्लेंडर घर पहुँचने वाला हूँ, देखता हूँ फिर मतलब टाइम लगता है तो मैं वो एक डब्बा चॉकलेट का जो है पहुँचा देता हूँ। अबे यार तू गिर जाया कर पहले, तो नहीं तो फिर पता नहीं क्या सीन होना, क्योंकि सुबह जो है ना मैंने कहीं जाना है, वो मैं आपको एंड पे बताता हूँ। सही है, अब यूँ ना करना वीडियो पका के एंड पे देख के फिर वापस आना, नहीं तसल्ली से देखो ठीक है। वो भी घर जाता हूँ और देखता हूँ क्या है, थोड़ा सा कहवा पीता हूँ, गले में खिंच खिंच खराश है, मैंने क्या बताया आपको फ्लू है, थोड़ा ज़्यादा भी नहीं, थोड़ा फ्लू है, और कल से बुखार और तबीयत इतनी अजीब है कि सिर्फ कुछ खाने को ही दिल नहीं कर रहा। मैं एक वो नूडल लाया था पैकेट जो दिखाया आपको, वो खाने के लिए, वो भी ज़बरदस्ती खाया। मैंने कहा यार रोज़ा रखना है, कुछ ना कुछ खा लूँ, चलो उसके बाद मेडिसिन भी खानी है, खाली पेट तो नहीं खा सकता, लेकिन वो भी मैंने ज़बरदस्ती खाए और अभी मुझे वो भी ना वोमिटिंग वाला वो हो रहा है, उल्टी का दिल कर रहा है मुझे कि यार अजीब। चलें खैर मैं फिर लंबा हो जाता हूँ यार, मेरे ब्लॉग इसीलिए लंबे होते हैं यार, तू इतना बोलता है यार, इतना नहीं बोलते होते यार, सॉरी यार छिछोरा लग रहा हूँ। चले खैर कोई नहीं, ये देखें ये रखे हुए हैं भाई साहब, मैंने यहाँ छुपा के रखे थे, ये भाई साहब यहाँ पे रखे हुए थे, अफसोस की बात है। चलें तो चलें अल्हम्दुलिल्लाह से मैं जा रहा हूँ जल्दी जल्दी, वो जो है ना ये वाला दे के आता हूँ और बस फिर जाता हूँ घर। और दूसरा ये कहना था कि अक्सर काफ़ी कमेंट ऐसे माशाल्लाह मुझे आए थे कि यार आपने उनका नाम यूज़ नहीं किया। देखिए मैं कि आप अपने दम प्यार हो, पता है क्या असल में ये एक चैनल है ठीक है। चैनल मतलब क्या कि आप जैसे दूसरे चैनल देखते हो जो टीवी पे चल रहे हैं, ये भी एक वैसा ही चैनल है, बस आप सोशल के तरह सोशल मीडिया पे चल रहे हैं। जब आप किसी के थ्रू आएंगे ना, फर्ज करें आपको आप यहाँ से शॉर्ट आउट ले लें वहाँ से शॉर्ट आउट ले लें, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होना है। अब देखें ना मैंने किसी का नाम यूज़ नहीं किया, कुछ नहीं किया, फिर भी यहाँ पर 3-4 लोग ऐसे आए हैं 4-5 कि जो मतलब अजीब अजीब से कमेंट कर रहे थे, ये हैं वो हैं बला बला बला, चाहे नाम यूज़ नहीं कर रहा है फिर भी वहाँ पे है, उसकी वजह से आए हैं हम लोग, उसकी वजह से आए हैं हम लोग, उनकी वजह से आए हैं। तो भाई मैंने तो किसी को नहीं बुलाया और ना ही कभी मैंने, मतलब सारे मेरे फैमिली मेम्बर हैं ठीक है, आप देख लें मिसाल जितने भी हैं मेरे फैमिली के मेम्बर हैं ठीक है। मैंने किसी को नहीं कहा कि भाई भाई को शाउट आउट दें या भाई को बोले इसका चैनल है ये है वो है, तो नहीं। एक मिनट भाई की कॉल आ रही है। काफ़ी अच्छे कमेंट भी आए हैं कि इनके हेटर्स को, जो हेटर्स हैं ना उनको सबक सीखना चाहिए कि आप देखें मैं मतलब एक फैमिली मेंबर होकर भी मैं किसी का नाम नहीं यूज़ कर रहा, मैं अपनी मतलब अपनी चीज़ दिखा रहा हूँ, अपना कंटेंट दिखा रहा हूँ भाई, जो भी है जैसा भी है अपना दिखा रहे हैं, चलेगा ठीक है नहीं चलेगा कोई मसला नहीं भैया, अपना है ना। अब इसमें क्या होना है, इसमें ये होता ये है कि आप किसी के शाउट आउट के जरिए कुछ आते हो, कहीं भी कुछ हो गया तो आपको बोलेंगे हाँ जी आप ये करो आप वो करो, मतलब अजीब अजीब। फिर कहीं पर आप कुछ भी अच्छा कर लो कितना भी कर लो फिर भी आप कहीं ना कहीं हम तो उनकी वजह से आए, तो ये चीज़ जो है ना दिल को हर्ट करती है। और दूसरा मैं ये कहना चाहूँगा ख़ास तौर उन लोगों के लिए कि यार जो भी मैंने बहुत हर वीडियो पे, ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि नहीं, बहुत सी वीडियो पे मैंने देखा है जाते हैं कि आप लोगों को कुछ नहीं जाना, आप लोगों को एक लाइक और सब्सक्राइब से मुझे गरीब का कुछ ना कुछ बन जाना है। आई एग्री विद यू, आप सबको मैं एग्री करता हूँ, लेकिन आप जो ऐसा करते हैं उसका कोई फ़ायदा नहीं है, सीरियसली मैं कह रहा हूँ कोई फ़ायदा नहीं है ठीक है। चले मैं देखूँगा चल यार कोई नहीं आ रहा एक लाइक सब्सक्राइब चल कर देता हूँ, लेकिन मैं आपकी वीडियो तो व्यू नहीं करूँगा ना। आप देखें अब जैसे मैं आपको बताऊँ तो चलिए शुरू करते हैं। जो टेक्निकल गुरुजी है ना, शायद काफ़ी लोगों को पता हो ना हो, टेक्निकल गुरुजी एक टेक रिव्यू चैनल है और इंडिया का है ठीक है। वो पहले बहुत अच्छा चलता था ठीक है, उसके तकरीबन कितने मिलियन व्यू हैं, कितने मिलियन सब्सक्राइबर हैं, व्यू नहीं सॉरी। तो अभी देखें उनके व्यू जाके चेक करें, व्यू बिल्कुल नहीं है, क्योंकि वो खुद भी अभी इतना वो नहीं कर रहे। आपके सब्सक्राइबर आपके लिए मायने नहीं रखते ठीक है, एक हद तक हैं, ये नहीं कह रहे बिल्कुल नहीं रखते, लेकिन व्यू और कमेंट और आपका कंटेंट ये चीज़ मायने रखता है। आप ये बात समझें कि आप अगर कुछ अच्छा बना रहे हैं तो लोग कैसे भी कैसे करके आपको ले आएंगे। अगर जैसे कि पहली मेरी वीडियो वो थी जो रिकमेंडेशन में चली गई थी और मतलब अपने आप ही वो वायरल रही रिकमेंडेशन। जी फाइनली दूसरा चक्कर दोबारा से जल्दी के चक्कर में जो है ना मुझे फिर से दूसरा चक्कर लगाना पड़ेगा इन भाई साहब की वजह से। तो चलें आप ये देते हैं जल्दी जल्दी और फिर चलते अपने घर ठीक है। क्योंकि यहाँ की पार्किंग अलग से है, देखा मैं पता से खड़ी करो तो आपकी गाड़ी आके ले जाते हैं। अबे भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ
अच्छा आगे बताता हूँ, बात इतनी सी है कि मतलब अपना कंटेंट दिखाओ, ठीक है यार, जितना भी है ना अपनी तरफ से करो, शाउट आउट लेके किसी के जरिए आके किसी को दिखा के लोग आएंगे आपकी वीडियो में, तो उसको देखने आएंगे, आपको देखने कभी नहीं आएंगे। क्यों आएंगे? जैसे कि हम हैं ना, तो मैं बोलूँगा यार वो तो अपना व्लॉग दिखाया, लेकिन इसके व्लॉग में जाके देखेंगे, ये थोड़ा और एंगल से दिखाएगा, वो वाला एंगल भी देख। तो चैलेंज जी, तो मैं क्या कह रहा था, हाँ कि हम वो वाला एंगल भी देख लेते हैं, उसके एंगल से कुछ अलग चीज़ होगा, कुछ डिफरेंट होगा, लेकिन देखना उन्हीं को है, आपको देखने नहीं आ रहे। तो लिहाजा बस यही कहना चाहूँगा कि कोशिश करें अपना कंटेंट दिखाएं, ठीक है। अब मैं रिएक्शन वालों की बात करूँ ना यार, कम से कम बाकी सब छोड़ो, ठीक है भाई, जिनको जिनकी घर में खुद की नहीं चल रही ना, मतलब उनको घर पे उनकी मर्जी से साला नहीं पकता, आप बाकी चीज़ें छोड़ो, मतलब जिनसे घर से घर तक घर में ये चीज़ तक नहीं पूछी जाती, अब देखिएगा, मतलब जिनसे घर में ये नहीं पूछा जाता कि आज सालन में क्या बनेगा, उनकी इस चीज़ में भी राय नहीं ली जाती कि आज आज जैसे अक्सर हम बोलते हैं कि यार आज क्या बनाना है, यार आज सब्ज़ी बना लो या आज ये बना लो, जो बोल, तो उनसे इस चीज़ में भी राय नहीं ली जाती घर में कि आज क्या बनना चाहिए। तो वो लोग आके यहाँ पर रिएक्शन चैनल खोल के बैठ जाते हैं और भाई जान बस कहीं से कुछ ना कुछ एक आधी फ़ोटो वीडियो से स्क्रीन शॉट ले लिए, लगा के शुरू हो गए, ये हो गया, वो हो गया, बलां हो गया, ठिलां हो गया, फलां हो गया। मेरे भाई, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, कम से कम अब तो रमज़ान है, कम से कम इस माह रमज़ान का ख्याल कर लो यार, जो कुछ कोई कर रहा है। मुझे पहले एक बात बताएं, जैसे मैंने कल अपनी दुआएं मांगा था, बोला था कोई किसी की कब्र में नहीं जाएगा, हर किसी ने अपनी कब्र में खुद जाना है और उसने खुद ने हिसाब देना है, ठीक है। तो हर किसी ने, हमारे बाप भाई माँ बाप जो भी हैं, कयामत वाले दिन वो भी हमें कोई नहीं पहचानेगा, ठीक है, सब क्या कहते हैं, सब गुनहगार खड़े होंगे लाइन में, कुछ नेक बंदे भी होंगे जो सुभान अल्लाह से, लेकिन कहना यही था कि भाईजान सब ने अपने अपने अपना अपना हिसाब देना। अब देख, कहने को सीरियसली मैं खुद भी ना एक रिएक्शन चैनल या रोस्टिंग चैनल बना लूँ फर्ज करें, तो मैं तो ऐसे रोस्ट करूँ कि आपका रोस्ट बन जाएगा, सीरियसली, मतलब बिना मसाले, बिना तेल, बिना चीज़ किसी, बिना किसी चीज़ के मैंने आपको रोस्ट बना देना, इतना रोस्ट कर देना है। तो लेकिन फ़ायदा नहीं होता यार इस चीज़ में, क्योंकि हम लोगों ने कल को मरना है, फ़ानी जहान, इस जहान से जाना है, तो फ़ायदा नहीं है ना कि बंदा कल को कुछ बुरा भला इस दुनिया में अपना बुरा बुरा वो इम्पैक्ट छोड़ के जाए। कोशिश यही करें कि यार चार दिन की ज़िंदगी, अगर कोई कभी आप इस दुनिया में ना भी हो ना, अगर आप कहीं पर जैसे चार लोग बैठे हैं, अगर आप नहीं हैं इस दुनिया में फ़र्ज़ करें, और कोई बात चल रही है वहाँ पर आपका नाम आ गया यार सलमान, तो यार उसका सलमान का चैनल, तो बोले यार यार वो बहुत अच्छा था यार, मैं अपनी बात नहीं कर रहा, मैं बुरा हूँ, कोई इशू नहीं है, मैं बहुत बुरा हूँ, छिछोरा हूँ, मैं ओवर एक्टिंग की दुकान हूँ, समझ रहे हो, लेकिन मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि ये लोग वो कहें कि यार वो सलमान है यार, देखना उसने ना कभी कुछ नहीं किया, किसी के बारे में कुछ नहीं कहा, मतलब उसका जितना हो सके उसने अपना कंटेंट दिखाई है, अबे भाई तो अपनी तारीफ अपने मुमिया में, आहा बहुत चंगा ना मैं, मिठू नहीं, नहीं भाई अपने मुमिया में मिठू नहीं बन रहा, मैं एक बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब अगर अगर मैं से बुरा हो, ठीक है, मैं वो कर रहा था, दो चार बंदे कहीं बैठे हों, अबे यार तू रुक जाया कर, एक भाई ने कहा कि आप स्टैंड ले लो, ये ले लो, भाई अगर मैं जिस मोबाइल से व्लॉगिंग करता हूँ ना और मैं शूटिंग करता हूँ, आप अगर वो मोबाइल देख लेना ना, तो आप बोलेंगे भाई सलाम है भाई तेरे को, तू इस मोबाइल से व्लॉगिंग कर रहा है तो बस, और तो खैर टॉपिक आगे जा रहा है, तो ये ना कहें कि यार उसको, अबे वो तो था ही कोई चवल, अबे वो तो उसने ना ऐवे ही, कोई खुश है तो उसको उस पर भी रिएक्शन देने के, ये खुश क्यों है, ये तो वही बात हो गई ना कि ख़ास तौर हम एशियन लोग जो है ना, हम एशियन लोग जो है ना इस चीज़ में ज़्यादा है, कोई क्यों मुझे अच्छा चल रहा है, किसी का चैनल अच्छा क्यों चल रहा है, कोई क्यों कर रहा है, भाई जो कोई कर रहा है अपना कर रहा है, उसे दुनिया देख रही है। और आज मैंने किसी और कंटेंट देखा, वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं अगर आपकी तरफ से आपका आपकी यहाँ का कोई बंदा होता तो हम आपसे पूछते हैं, ये हमारे मुल्क का बंदा है, हमारे मुल्क की है, तो इसलिए हमें गुस्सा आ रहा है, हमें ये हो रहा है, हमें वो हो रहा है, हम अपने गुस्सा ना निकालें, हमें तड़पना निकालें, अपने अंदर की भड़ास ना निकालें, तो भाई मुल्क में इसमें कहाँ से आ गए, मुल्क कहाँ से आ गए। तो चलें, खैर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी मेरी, मैंने बोला भी था शॉर्ट, और भाई को जो है ना यकदम जो है ना एनर्जी चढ़ गई है, तो फिर क्या बोला तूने, शुरू हो गया हूँ, तो खैर शुरू नहीं होना, एनर्जी चढ़ गई है एकदम से, तो कुछ हालत बेस्ट हो रही है, पसीना पसीना हो गया, मैं इतना बोल रहा हूँ। तो यही कहना था कि यार काइंडली जो है ना ख्याल किया करें, मतलब आप अपने एक व्यू और अपने उसके चक्कर में आप जो है ना, पता नहीं चार मिनट की यही खाली मेरी बातें हो गई हैं, अबे यार। अच्छा खैर,
तो बस ये था, और मैं एक स्पेशली थैंक्स करना चाहूँगा रियली, आई अप्रिशिएट दैट स्पेशली, एक मिनट से नहीं, मैं रियली उनको बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच सिस्टर दीदी नेहा मिश्रा, दीदी सिस्टर माशाल्लाह से, देखे ना मैं पाकिस्तानी, ठीक है मैं पाकिस्तानी हूँ, ठीक है मैं यहाँ सऊदीया में हूँ, ठीक है वो माशाल्लाह से इंडिया में है, इंडिया से हैं, ठीक है, और देखे ना ये एक इंसान की एक अच्छी सिफत होती है, उनका उनकी तरबियत और उनका एक अच्छा इखलाक की बात बताती है, ठीक है, इसमें ये चीज़ मायने नहीं रखती कि भाई आप मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो आप कौन हो, इंसान की इखलाकियत जो है ना वो एक बहुत ही बड़ी चीज़ होती है, और माशाल्लाह से वो शुरू से मतलब देखे ना उनको, वो मुझे आई पहले उन्होंने सब्सक्राइब किया, वो मुझे गाइड करती रही, मुझे गाइड किया उन्होंने कि आप अपना मेरा चैनल जो है इसका नाम पता है पहले क्या था, इसका नाम था आर्म्स व्लॉग्स, ठीक है, अच्छा उन्होंने मुझे कहा कि फिर मैंने सोचा, मैंने कहा नहीं यार चेंज करते हैं आर्म्स व्लॉग्स, फिर मैंने कहा आर्म्स ब्रो, क्योंकि मैं अक्सर बोलता रहता हूँ भाई भाई भाई, तो अक्सर मुझे मेरा एक और चैनल है वहाँ पर लोग मुझे भाई भाई कहते हैं, लेकिन यूट्यूब का नहीं कोई और है, वहाँ पर बहुत सब्सक्राइबर है लेकिन वो यहाँ नहीं आते, जैसे कि तो इसी वजह से मैं कह रहा था वो आपको सब्सक्राइब कर लेंगे लेकिन देखेंगे नहीं, क्यों कि उनका ये वाला कॉन्टेंट नहीं है, उनको मैं वहाँ पर और कॉन्टेंट देता हूँ, कौन सा कॉन्टेंट देता हूँ वो मैं आपको बाद में बताऊँगा, टेलीग्राम का चैनल है, तो वो मैंने उनको बड़ा कहा पहले शुरू में कि यार जाओ भाई को सब्सक्राइब कर दो, हालांकि मैं शॉर्ट आउट घर से ले सकता था लेकिन नहीं चाहिए भाई, मैंने उनको कहा यार जाओ भाई को सब्सक्राइब कर दो, मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, इतना कंटेंट दे रहा हूँ आपको ला ला के, जो चीज़ आप बोल रहे हो मैं वो चीज़ें आपको दे रहा हूँ, तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, चलो आप जाएँ ना जाएँ खाली एक व्यू दे दिया करें ये समझ लेंगे भाई की जो है ना पेमेंट हुआ करेगी इस हिसाब से जितना आपके लिए भाई काम कर रहा, तो नहीं भाई जान वहाँ से कोई हज़ार सब्सक्राइबर मेरा वहीं से आया, वो भी ऐसे बार बार मिन्नतें कर करके उनको बोल बोल के मैं 1000 सब्सक्राइबर ले आया, लेकिन मेरे व्यू आपके सामने थे 200-150, वो भी बार बार लिंक वहाँ पे अपने उस चैनल पे डालनी, जाओ यार व्यू दो यार लाइक दो यार, यहाँ पे भी आके उन्होंने पता क्या करना था भाई फ़लानी चीज़ दे दो भाई फ़लानी चीज़ दे दो, तो अब यार मैं फिर अपनी बात से भटक जाता हूँ, मैं भटका हुआ इंसान हूँ, क्यों भटकता हूँ मैं दीदी का थैंक्स कर रहा था, यही मैं बता रहा था कि देखें उन्होंने मुझे आर्म्स ब्रो था, फिर उन्होंने मुझे कहा कि भाई आप जो है ना अपने चैनल का नाम अपने नाम पे रखें, क्योंकि जो भी आपको सर्च करने के लिए आएगा वो आपके नाम से आएगा, किसी को नहीं पता होगा ये आर्म्स कौन है, आर्म्स ब्रो कौन है, आर्म्स ब्लॉग्स कौन है, तो तब मैंने अपना नाम चेंज किया चैनल का मोहम्मद सलमान रखा, अभी भी आगे मैंने ब्लॉग्स कुछ भी नहीं लिखा, तो अच्छा परसों जो मेरी वीडियो माशाल्लाह से देखें मुझे कोई अंदाज़ा नहीं था, जो बाजी मरियम सिस्टर थी जिन्होंने इन्वाइट किया था दावत के लिए, अच्छा तो मैं जैसे भाई रहने दोस्त देखा उसकी वीडियो, उनकी तो चेक कर वीडियो कितनी, उनकी तकरीबन 17 घंटों में उनके 17,000 व्यू थे, और मेरे जो है ना माशाल्लाह से 21,000 हो गए थे, मैं खुद भी शौक था, तो जैसे मतलब तरावियों से पहले ना तकरीबन कोई 9,000-8,000 ब्लॉग थे, तो या कोई 7-8,000 इतने ब्लॉग थे, तो जैसे तरावियाँ पढ़ के आए ना, तो मैंने कहा, मैंने आदिल ने मुझे कहा कि यार तरावे के बाद तक इंशाल्लाह 10K हो जाएंगे, मैंने कहा ठीक है इंशाल्लाह हो जाएंगे, तो ठीक है भाई जा रही है तो चल रही है, लेकिन जब तरावे के बाद उसके थोड़े बाद वो तो 21 पे गई हुई थी, सीरियसली आई एम शॉकिंग कि यार सीरियसली इतना प्यार इतना मतलब वो, फिर मैंने उसका चेक किया मरियम सिस्टर का, तो उनके व्यू कम थे, मैंने कहा वाह, तो मतलब कहने का ये नहीं है कि उनका अच्छा नहीं था, नहीं कॉन्टेंट सबका अपना अपना होता, लेकिन किसी की अपनी अपनी लक की बात होती है, चैनल की बात होती है कि मेरा उस टाइम लक चल गया, शायद मेरी वीडियो रिकमेंडेशन में चली गई आप लोगों के पास, तो इस वजह से अबे यार भटक हुआ मुसाफिर तो फिर भटक जाता है, तो दीदी का थैंक्स कर रहा था, हाँ नहीं, तो वो जो मेरी वीडियो वायरल हुई थी ना वही परसों वाली, अपना इन्वाइटेड अस फॉर डिनर इफ्तार, उसमें मतलब मैं नमाज पे था तरावियाँ पढ़ रहा था, तो जो भी मतलब कोई कमेंट कर रहा था कि ये वो वहाँ पे उनको रिप्लाई भी कर रही है, कोई भी मतलब मेरी वीडियो पे आता है ना कोई कमेंट करता है या पूछना चाहता है, उनको जाके वो रिप्लाई कर रही है कि नहीं ये शादीशुदा हैं और नहीं ऐसा नहीं है, ये अपने दम पे आ रहे हैं अपना कॉन्टेंट बना रहे हैं माशाल्लाह से, सीरियसली रिस्पेक्ट, अब दोनों हाथों से तो नहीं करते, एक हाथ में मोबाइल पकड़ा हुआ है, बहरहाल दीदी रिस्पेक्ट, सीरियसली अच्छे लोग भी हैं इस दुनिया में, बाकी ज़िंदा दिल इंसान हैं इस दुनिया में, आपको देख के लगता है बाकी कास्ट रिलीजन कहाँ से हैं कहाँ से नहीं, ये कोई ये खाली एक नाम है, आप भी इंसान हैं हम भी इंसान हम सब इंसान हैं, ये चीज़ आपने प्रूव किया, तो सो थैंक यू सो मच सिस्टर, मतलब आपने इतना सपोर्ट किया अपने भाई को, थैंक यू सो मच, चलें जी इस वीडियो को करते हैं यहाँ पे एंड, कुछ भी दिल करे भाई को तो हमें याद करें, कमेंट करें लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें, चुप कर ठीक है,
तो इंशाल्लाह बाकी मिलते हैं कल। और हाँ, मैं कब से बोल रहा था सफ़र सफ़र सफ़र, तो इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह से हमने अभी 11 बजे जाना है। मैंने अभी 11 बजे निकलना है उम्रे के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मक्का जा रहा हूँ, मतलब रमज़ान मेरा फर्स्ट उम्रा और यहाँ पर ही मेरा सेकेंड उम्रा है। तो मुझे बताइएगा कि मैं किस टाइम लाइव आऊँ। यार मुझे सीरियसली नाम याद नहीं रहते आप लोगों के, जो ज़्यादातर हैं, किसी के भी नाम जो है ना मुझे याद नहीं रहते कि किनकी किनकी दुआएं रहती हैं। अक्सर लोग फिर शायद समझेंगे कि यार ये हमारा नाम नहीं लेता, तो यार इतना मुझे याद नहीं रहता। एक मिनट, समझ रहे हो ना, इतना मुझे याद नहीं रहता। तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा मैं वहाँ से लाइव आऊँ, या फिर मैं या यूट्यूब से, या फिर मैं अपनी इंस्टा की आईडी यहाँ पे दूंगा, वहाँ पे लाइव आऊँ। तो जिनको मतलब जिन्होंने भी अपनी दुआएं वगैरह वो करनी हो, तो इंशाल्लाह मैं वहाँ पे ज़्यादा देर के लिए नहीं, मतलब हो सकता है मैं खाली 20 से 25 मिनट के लिए लाइव करूँ, मतलब तवाफ़ के दौरान। मैंने खाली तो कैमरा पकड़ काबे की तरफ करना और मैंने अपना तवाफ़ जारी रखना है। तो आप लोग जो भी दुआएं हो आप लोगों ने वहाँ से कर लेनी है। हो सका मुझसे तवाफ़ के बाद तो मैं जो है ना जो आप मतलब दुआएं करेंगे अपने नाम के साथ, जो आपकी दुआ होगी मैं वहीं पे मतलब आप लोगों कमिट पढ़ के वहीं पे आप लोगों के लिए इंशाल्लाह से भाई दुआ कर देगा। तो बस कुछ भी दिल करें, बस लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजिम है, और भाई को दुआ में याद करें। और अल्लाह हाफिज़।